ਬਰਾਰ ਭਈਆ ਇਸ ਖਾਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ। ठीक है, दाने वाली कोली आ पानी वाली कोली इवें लगी हुई सी, पता नहीं की होया सुबह कोली बाहर सी। आ देखो तारां तूरां बनिया हुई ते फीमेल बैठी होनी विच, मेल है ही कौन यार, विच बच्चे निकले हुए। मेरा लखा नुकसान होना यार। देखो